जय जगन्नाथ चैनल तरफ समस्त को नमस्कार। आरआरबी एनटीपीसी रिक्रुटमेंट पाई किछि दिन आगु सर्ट नोटिफिकेशन बा सर्ट एडवर्टाइजमेंट आसी जाइए एवं सर्ट एडवर्टाइजमेंट रे वैकेंसी डिटेल्सटा जणई दि जाइए केते कोन वैकेंसी रही एवं पिला मानकर ऑनलाइन एप्लिकेशन स्टार्ट हो 21 अक्टोबर रु लास्ट डेट रहिबो सेही गोटे मास 20 नवेम्बर लास्ट डेट रही पारे एवं ए जो एनटीपीसी वैकेंसी एथरे ग्रेजुएट एवं अंडर ग्रेजुएट पिला माने अप्लाई करि परिबे। अंडर ग्रेजुएट पिला अर्थात जो माने 12+2 पास करथिबे सेही पिला माने अप्लाई करि परिबे। प्लस जो माने ग्रेजुएट जो माने अप्लाई करेंगे से जो वैकेंसी माने पोस्ट गुड़ाक रही है जमी स्टेशन मास्टर, गुड्स ट्रेन मैनेजर, ट्रैफिक असिस्टेंट मेट्रो रेलवे, चीफ कमर्शियल कम टिकेट सुपरवाइजर, तो यही सब पोस्ट गुड़ाक रही है ग्रेजुएट पिलांई सहित अंडर ग्रेजुएट पिला वैकेंसी रही है। किंतु जो वैकेंसी रही वैकेंसी संख्या बहुत भल वैकेंसी संख्या रही तो जो पिला माने अप्लाई करने चाहूे से पिला माने एटलिस्ट एबेठारू एप्लिकेशन हम तापर पिला माने पढ़ापढ़ी करेंगे ता नुह एबेठारू एनटीपीसी सिलेबसटा को भल भाव पिला देखी नियो। एनटीपीसी बुक्स गुड़ाक किणी नियो ता सहित 2019 जो एनटीपीसी वैकेंसी आसला तार एडवर्टाइजमेंट को पिला माने भल भाव देखी नहीं पारे। एबे जो एडवर्टाइज माने सर्ट एडवर्टाइजमेंट सर्ट नोटिफिकेशन आसला तार डिटेल्स एबे देखी दूची पिला माने भल भाव देखंतु। एटा पिला माने 23/9/2025 रे एटा आसीतिला किंतु पिला माने हुए तो जानि नथिबे एबे बहुत पिला माने मते मेसेज करचंती। तो एतिरे जो वैकेंसी नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी जोटा आरआरबी रो एनटीपीसी ये जो एनटीपीसी नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन एटा नुह एटा होची रेल आरआरबी रो एनटीपीसी जोटा नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी पोस्ट गुड़ाक रही एवं एटी पिला माने देखंतु जोटा रेलवे बोर्ड लेटर नंबर यहाँ 10/10/2024 एटा गोटे रेफरेंस बोर्ड नंबर दि जाइए। एथिरे वैकेंसी संख्या रही गोटे रही ग्रेजुएट पिला 5817 एवं अंडर ग्रेजुएट पिला 3058 एति रही वैकेंसी। एटी पिला माने देखो जो मैंने एनटीपीसी ग्रेजुएट रे अप्लाई करेंगे जमी स्टेशन मास्टर जेटा ट्रैफिक ऑपरेटिंग एथरे वैकेंसी रही 615। गुड्स ट्रेन मैनेजर से ट्रैफिक आसुची ऑपरेटिंग से 3423टा पोस्ट। ट्रैफिक असिस्टेंट मेट्रो रेलवे एटी रही 59टा वैकेंसी एवं ये जो 59टा वैकेंसी रही पिला माने एटी किंतु पे लेवल गुड़ाक देखी ने। स्टेशन मास्टर पे लेवल 6, ट्रेन गुड्स मैनेजर लेवल 5, ट्रैफिक असिस्टेंट लेवल 4 एमती। चीफ कमर्शियल कम टिकेट सुपरवाइजर जरा CCTS एथरे 161टा वैकेंसी लेवल 6। अकाउंट्स जोटा जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट कम टाइपिस्ट एथरे एटा होची लेवल 5 921टा वैकेंसी। सीनियर क्लार्क कम टाइपिस्ट जेनरल लेवल 5 638 टोटाल होची एटी देखो 5817टा वैकेंसी एटा होची जो माने ग्रेजुएट पिला माने। एनटीपीसी जेटा अंडर ग्रेजुएट तांका पई एटा रही वैकेंसी जोटा कि ट्रेन्स क्लार्क ट्रैफिक ऑपरेटिंग पे लेवल 2 77टा वैकेंसी। कमर्शियल कम टिकेट क्लार्क CCTC एटा होची ट्रैफिक कमर्शियल एथरे 2424टा वैकेंसी। अकाउंट्स क्लार्क कम टाइपिस्ट एटी लेवल 2 394 वैकेंसी। जूनियर क्लार्क कम टाइपिस्ट जेनरल 2टा पे लेवल 2 वैकेंसी 163 टोटाल होची 3058 एति होची पिला मानकर वैकेंसी। तापर पिला मानकर जो ऑनलाइन एप्लिकेशन जो स्टार्ट हम से स्टार्ट हवा आगु पिला मान पाखक पूरा फुल एडवर्टाइजमेंट फुल सिलेबस पूरा डिटेल्स आसीज ता सहित पिला मान देखी दूसरी कौटी केते वैकेंसी अर्थात कौन कौन जगार माने रेलवे जो वैकेंसी गुड़ा रोचे कौटी कौटी से देखी भिडियोटी देखु पिला माने। एबे देखंतु पिला माने एटा रही एनटीपीसी ग्रेजुएट ये एनटीपीसी ग्रेजुएट रे जो वैकेंसी गुड़ाक मुझी जमी स्टेशन मास्टर तापर जूनियर अकाउंट्स असिस्टेंट जमी सब रही ये पोस्ट गुड़ाक कौन कौन रही जमी पे लेवलटा कहीदी BLW ये देखो BLW रे वैकेंसी रही CLW वैकेंसी रही CR सेंट्रल रेलवे रे वैकेंसी रही DM एटी रही DMW ईस्ट कोस्ट रेलवे ईस्ट सेंट्रल रेलवे ईस्टर्न रेलवे इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री
ଭେକେନ୍ସି, ତାପରେ ମେଟ୍ରୋ, ନର୍ଥ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ରେଲୱେ, नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे, NFR, NR, NWR, तो यही सब जगार विभिन्न जगार सब वैकेंसी गुड़ाक रही जोटा कि ग्रेजुएटर ता सहित अंडर ग्रेजुएट जो मैंने 12th पास से माने जो जो सब यूनिट गुड़ाक मुझे कहीगली से जगह से यूनिट मानक वैकेंसी गुड़ाक रही किंतु पिला माने वेट कर जो फुल नोटिफिकेशन 21 अक्टोबर तो एप्लिकेशन रोचे स्टार्ट ता आगुरी जस्ट 16-17 बा 18 तारीख भितर को फुल नोटिफिकेशन आसीज फुल नोटिफिकेशन आसीगले बा फुल एडवर्टाइजमेंट आसीगले तार डिटेल्स वीडियो माध्यम पे पिला को जनवाई चेष्टा करी। थैंक यू। जय जगन्नाथ।